मध्य प्रदेश के सागर जिले के ढाना स्थित हवाई पट्टी पर लैंडिंग के दौरान एक ट्रेनी विमान क्रैश हो गया। विमान के ब्रेक न लगने से वह रनवे से फिसलकर रफ एरिया में चला गया। इसके बाद विमान रुकते ही डिसलेबल होकर तरफ झुक गया। हालांकि इस हादसे में विमान में मौजूद पायलट को किसी तरह की कोई क्षति नहीं हुई है। पायलट पूरी तरह सुरक्षित है। जानकारी के मुताबिक सागर के ढाना हवाई पट्टी पर बुधवार ट्रेनिंग विमान उतरते समय हादसे का शिकार हो गया। डबल सीटर सेसना विमान ने जैसे ही लैंडिंग किया, रनवे के दौरान अचानक उसके ब्रेक लगना बंद हो गए, जिसके बाद ये हादसा हुआ है। विमान रनवे पर फिसलते हुए आगे बढ़कर रफ एरिया में पहुंच गया। वही रफ एरिया में पहुंचते ही विमान एक झटके से रुका, जिससे उसका संतुलन बिगड़ गया और वह एक तरफ झुक गया। स्टाफ ने पायलट को विमान से सुरक्षित बाहर निकाला और इसके बाद एम्बुलेंस से अस्पताल भेजा।